हेलो दोस्त, फिर से स्वागत है आपको हमारे चैनल में। ये देखिए, आज एक तो लेनोवो का लैपटॉप आया है। इसका प्रॉब्लम है कीबोर्ड का प्रॉब्लम जो आता है, बहुत सारे एरर दिखा रहा है लैपटॉप यूज करने में। उसका डिस्प्ले नहीं आ रहा है, थोड़ा सा यूज करने में दिक्कत आ जाता है कि में हम उससे कैसे हल निकल सकते हैं। वो देखने से ही आपको पता चलेगा कैसे कीबोर्ड को हम निकल के नया वाला फिक्सअप करेंगे। उसका जो प्रॉब्लम है उसे कैसे हम सॉर्ट आउट कर सकते हैं। बिना देखने से आपको कुछ नहीं पता नहीं चलेगा। वो देखने से हम कैसे कीबोर्ड को निकलेंगे, नया वाला कीबोर्ड वहाँ पे फिक्सअप करेंगे। आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए, उसके बाद आपको पता चलेगा। लेनोवो का लैपटॉप है, उसका लेनोवो का भी ओरिजिनल सा कीबोर्ड है। वहाँ पे क्या क्या प्रॉब्लम आ रहा है, बहुत सारे लैपटॉप में बहुत सारे प्रॉब्लम आ रहा है। बट दिस जनरेशन too many problem we are facing not it's called all customers are facing this problem, but उसका जो हाल है, उसका जो प्रॉब्लम है, हम कैसे सॉर्ट आउट कर सकते हैं। फिलहाल आप घर बैठ के आप कैसे उसको फिक्सअप कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए, वीडियो को देखिए। और यहाँ पे जो हमारे जो चैनल है, यहाँ पे हम आपको बहुत सारे टेक्निकल का वीडियो देंगे। उसके बाद आप फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और ज़्यादा आपको हम अच्छे वीडियो दे सकते हैं। कीबोर्ड ऑलरेडी निकाल चुका है। इसका जो पार्ट है वो कीबोर्ड का केबल वहाँ पे फिक्सअप होता है। इसका जो सिस्टम वगैरह कैसे हैं, आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत ईजी का फंडा है, आप सिर्फ उससे फोकस कीजिए, वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखिए, विदाउट स्किप, बिना स्किप कीजिए। देखिए उसके जो सिस्टम में कैसा